रेलवे 206 सीरीज में फैक्टोरियल का एक और बेहतरीन सवाल, यदि डबल फैक्टोरियल इस दो प्रकार से इस प्रकार लिखा हो तो इसके मान में क्या अंतर होगा। जैसे 4 के आगे डबल फैक्टोरियल लगा है तो इसका अर्थ हुआ 4 × 2 यानी 8 है। लेकिन अगर 4 फैक्टोरियल कोष्ट में हो और उसके आगे डबल फैक्टोरियल लगा हो तो इसके 4 फैक्टोरियल को पहले तोड़ लेंगे तो इसका जो मान होगा और उसके आगे फैक्टोरियल लगा देंगे, यानी यह हो जाएगा 24 फैक्टोरियल। यानी इसका मान और इसके मान में बहुत सारा अंतर हो जाएगा।